फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए काढ़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको खांसी, जुकाम, बुखार या आपको किसी भी तरह का बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन है तो उसी के लिए मैं आपके साथ काढ़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। और जिस होम रेमेडी के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ वो सर्दियों के मौसम में मेरे यहाँ पर रोज बनती है। बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी है ये। इससे इंस्टेंट रिलीफ मिलता है कोल्ड से, कफ से, फीवर से। और सर्दी के मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम तो घर घर लगा ही रहता है, तो आप ये काढ़ा बनाकर जरूर पीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। इसको पीने से आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। और ये काढ़ा पेट दर्द के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। और इसको बनाने में जो भी सामान लगेगा वो सब घर पर ही मिल जाएगा। काढ़े को बनाने के लिए हम 6 से 7 लौंग ले लेंगे, 8-10 पत्ते हम तुलसी के लेंगे, 1 टुकड़ा हम गुड़ का ले लेंगे और 1.5 इंच हम यहाँ पर अदरक ले लेंगे, 1 चम्मच अजवाइन ले लेंगे, आधी चम्मच हम काला नमक ले लेंगे और 1 चम्मच हम दालचीनी पाउडर ले लेंगे और आधी चम्मच हम यहाँ पर हल्दी ले लेंगे। हल्दी पाउडर की जगह पर आप कच्ची हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस यही सामान है जिनसे हम अपना काढ़ा तैयार करेंगे। तो चलिए काढ़े को बनाना शुरू करते हैं। एक फ्राई पैन में हम 3 गिलास पानी डाल लेंगे और गैस ऑन कर देंगे। फिर हम इसमें अदरक को कूट के डाल देंगे या फिर ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अदरक सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही राहत दिलाती है और गले में खराश और बलगम को भी बाहर करती है। अदरक के बाद हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन खांसी के साथ साथ बलगम की समस्या में भी राहत पहुंचाने का काम करती है और सीजनल इन्फेक्शन से भी बचाव करने में मदद करती है। अजवाइन के बाद में हम इसमें काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च से भी सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा मिलता है और कफ को बाहर करती है काली मिर्च। तो काली मिर्च को हम यहाँ पर साबुत नहीं डालने वाले हैं, या तो काली मिर्च को हम कूट के डालेंगे। मैंने यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर बना के डाला है। तो इसके बाद हम लौंग डाल देंगे। लौंग में एंटीबैक्टीरियल गुण होने की वजह से ये हमें संक्रमण और हानिकारक बैक्टीरिया से बचाती है। साथ ही सर्दियों में रामबाण इलाज का काम करती है। तो इसके बाद हम दालचीनी पाउडर डाल देंगे इसमें। दालचीनी से इम्यूनिटी मजबूत होती है। सर्दी, खांसी, जुकाम से एंटीऑक्साइड गुणों से भरपूर दालचीनी का सेवन करने से वायरल इन्फेक्शन दूर होता है। इसके बाद हम काला नमक इसमें डाल देंगे। सर्दियों में काले नमक से विषैले तत्व बाहर होते हैं। अब इसमें हम तुलसी को डाल देंगे। नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर तुलसी विटामिन सी और जिंक से भरपूर होती है। तुलसी सर्दी, खांसी को दूर करती है, थकान को कम करती है। इसमें हम गुड़ को भी डाल देंगे। गुड़ न सिर्फ स्वाद में अच्छा होता है, सर्दियों में गुड़ खाने से जुकाम और कफ की समस्या में राहत मिलती है और गुड़ से शरीर के रोगों से लड़ने की क्षमता भी बढ़ती है। गुड़ ब्लड प्रेशर को भी नियंत्रित रखता है। तो हम इन सभी चीजों को चम्मच से मिक्स कर देंगे। लास्ट में हम इसमें हल्दी भी डाल देंगे। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हल्दी से सर्दी, खांसी, जुकाम और वायरस जैसी तमाम समस्याओं से बचाव होता है और कफ को बाहर भी करती है हल्दी। तो इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में इसको हम तब तक उबालेंगे जब तक कि काढ़े की क्वांटिटी आधी रह जाएगी। तो इसको हमें उबालते रहना पड़ेगा। 10 से 15 मिनट लगेंगे इसको उबलने के लिए। मीडियम फ्लेम पर हम इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे और उबलते उबलते जब ये आधा रह जाएगा तो जो भी चीजें हमने इस काढ़े में डाली हुई है उन सभी का असर पानी के अंदर आ जाएगा। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे काढ़े की क्वांटिटी आधी बच गई है। तो हमारा काढ़ा बनके तैयार हो गया है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और काढ़े के कलर को आप देख सकते हैं, पानी के अंदर सभी चीजें अच्छी तरह से घुल गई हैं। तो फ्रेंड्स, काढ़ा हमारा बनके तैयार हो गया है। सभी चीजों के फ्लेवर पानी के अंदर आ गए हैं। इसको हम ग्लास में छान लेंगे। फ्रेंड्स, ये काढ़ा बहुत ही बढ़िया है। इसको मेरे घर पर रेगुलरली यूज करते हैं और विंटर के सीजन में ये बहुत ही हेल्पफुल होता है। और जो जो चीजें हमने इसमें डाली हुई हैं वो सभी कोल्ड, कफ, फीवर को कम करती हैं। फ्रेंड्स, इसको हमें गरम गरम चाय की तरह पीना होगा। फ्रेंड्स, इसको रात को सोने से पहले जरूर पीजिएगा क्योंकि इससे बहुत ज्यादा फायदा मिलता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसमें हमने गुड़ और काला नमक यूज किया है। इस काढ़े को हमें गर्मा गर्म चाय की तरह दिन में 3 बार पीना चाहिए। छोटे बच्चे को इसको 1 से 2 चम्मच तक पिला सकते हैं। और अगर आपको ये काढ़ा कड़वा लगता है तो आप गुड़ की क्वांटिटी इसमें बढ़ा भी सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको सर्दी, खांसी, जुकाम है तो आप इस काढ़े को बना के देखिएगा और पी के देखिएगा आपको कितना बेनिफिट मिलेगा और उसके बाद अपने फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं ऐसी ही सर्दी वाली एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।